भैंस बबलू की बड़ी कॉमेडी। गहरे जंगल के किनारे एक ठंडी नदी बहती थी और उसी नदी के पास एक बड़ी चमकदार काली भैंस रहती थी जिसका नाम था बबलू। बबलू सिर्फ आम भैंस नहीं थी, वो जंगल की सबसे हंसी मजाक करने वाली फनकारा थी। सब जानवर उसे कॉमेडी की रानी कहते थे। बबलू को मजाक करना, दूसरों को हंसाना और खुश रखना बहुत पसंद था। वो कहती थी, जिंदगी इतनी छोटी है कि इसे मूडी चेहरे के साथ गुजारना जुल्म है। हर सुबह जब सूरज निकलता, बबलू नदी में जाकर नहाती और फिर अपने सींगों को पते से पालिश करती। फिर ऊंची आवाज में बोलती, हेलो जंगल वाल, आज भी मुस्कुराहटों का दिन है। बबलू का सबसे अच्छा दोस्त था बंदर चकू, जो हमेशा शरारतों में उसका साथी बनता। एक दिन चकू ने कहा, बबलू, हमें एक शो करना चाहिए, जंगल में पहला कॉमेडी नाइट। बबलू की आंखें चमक उठी, वाह, जबरदस्त ख्याल है। चकू, तुम स्टेज बनाओ, मैं मुजा बनाऊं। चकू दरख्तों से बेलें तोड़ लाया, पत्तों से पर्दा बनाया और लकड़ियों से माइक जैसा डंडा तैयार किया। फिर सब जानवरों को बुलाया, आओ आओ, आज हंसी की बारिश होगी। रात को चांद निकला तो जंगल का मैदान जगमगा रहा था। हाथी भूलो, लुमड़ी लाली, तोतामना, खरगोश चुन्नी और सब अपनी जगह बैठ गए। फिर बबलू ने एंट्री मारी, लंबी सांस ली, दम हिलाई और बोली, ख्वातीन व हजरात, और वो भी जो ख्वातीन नहीं मगर खुद को समझते हैं, खुश आमदीद। सब जोर जोर से हंसने लगी। फिर बबलू बोली, मैंने सुना है बंदर चकू आजकल योगा कर रहा है। योगा? मैंने कहा, भाई, योगा करो मगर दरख्त से गिरने का इलाज भी साथ रखो। चकू ने सर झुकाकर कहा, अरे बबलू, मजाक बंद करो ना। बबलू बोली, मैं मजाक बंद नहीं करती, बस लोग हंसना बंद कर देते हैं तो मौजू बदल देती हूँ। सारा जंगल कहकहों से गूंज उठा, मगर अगले ही लम्हे फिजा में एक गरजदार आवाज सुनाई दी, गुर्र। शेर राजा वहां आ गया था। उसने भनवे चढ़ाते हुए कहा, ये सब क्या हंगामा है? मैं आराम कर रहा था और तुम सब यहाँ डांस कर रहे हो। बबलू ने बड़ी शराफत से सर झुकाया, फिर बोली, राजा साहब, ये तो हंसी का प्रोग्राम है, अगर आप चाहें तो आपको भी मेहमान खुसूसी बना देते हैं। शेर ने गरवा कर कहा, मैं शेर हूं, हुई जोकर नहीं। बबलू ने मुस्कुराकर कहा, अरे राजा, अब तो खुद कुदरत का सबसे बड़ा अदाकार हैं, कभी खौफनाक, कभी शाहाना, कभी नींद में खराटी वाले। सारा जंगल हंसने लगा। शेर को गुस्सा आया, मगर इतने हंसते चेहरे देखकर उसका गुस्सा ठंडा हो गया। अच्छा, देखते हैं तुम्हारी मजाक की ताकत कितनी है, उसने कहा। बबलू बोली, ठीक है राजा साहब, एक शर्त पर, अगर आप हंस दिए तो आपको शो का स्टार बनना पड़ेगा। शेर ने गुरूर से कहा, मैं नहीं हंसता। बबलू ने एक गहरी सांस ली और अपनी सबसे मशहूर नकल शुरू की। इसने मुंह फैलाकर शेर की तरह गरवाने की कोशिश की मगर आवाज निकली, मम्मम, मुवो। फिर फौरन बोली, ओ, शेर बनने की कोशिश की, भैंस बन गई। सारा जंगल हंसी से पागल हो गया। शेर ने होंठ दबाए मगर हंसी रोक न सका, उसके मुंह से भी वह हा हा निकल गया। बबलू ने फौरन कहा, देखा राजा, हंसी सबसे बड़ी जीत है। शेर ने हंसते हुए कहा, ठीक कहा बबलू, आज से तुम जंगल की मिस हंसी रानी हो। सब जानवरों ने तालियां बजाएं, यानी दम हिलाई, पैरों से फड़फड़ाहट की, पांव पटके। चकू बंदर ने कहा, बबलू, तुमने तो जंगल का माहौल ही बदल दिया। बबलू बोली, हाँ चकू, कभी कभी एक हंसी किसी डर को भगा सकती है। इस रात सब जानवर खुशी खुशी रुखसत हुए और शेर राजा भी जाते हुए मुस्कुरा रहा था। बबलू ने आसमान की तरफ देखा और आहिस्ता से कहा, शुक्रिया चांदनी रात, आज हंसी ने सबको जोड़ दिया। इसके बाद जंगल में हर हफ्ते बबलू शो होता, जहां सब जानवर इकट्ठे होकर हंसते, नाचते और खुश रहते। और बबलू हमेशा कहती, हंसी बांटने से कम नहीं होती, बढ़ती है। सबक, मुस्कुराहट सबसे बड़ी ताकत है। जिस जंगल में हंसी हो वहां खौफ नहीं रहता, और जहां भैंस बबलू हो वहां बोरियत का सवाल ही नहीं।